हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बीकॉम सेम फाइव का जो फाइनेंशियल अकाउंट है है उसमें चैप्टर नंबर जो रेशियो एनालिसिस गुणोत्तर विश्लेषण उसमें मैं आज आप लोगों को सम नंबर कराने वाली हूँ ये जो सम है वो मोस्ट आईएमपी सम है ठीक है तो ध्यान से आप लोगों को समझना होगा तो यहाँ पे इस सम में आप लोगों को क्या दिया गया है तो कभी लिमिटेड की बैलेंस शीट दी गई ठीक है दोनों ईयर की 2008 और 2009 की ठीक है उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को

और 2009 का है वन लेख फिफ्टी थाउजेंड ठीक है तो वो यहाँ पे एज इट इज आप लोगों को लिख देना है देन उसके बाद प्लस आप लोगों को 50 परसेंट करना होगा ठीक है जो 50 परसेंट टैक्स हम लोग लेस करते वो यहाँ पे आप लोगों को प्लस करना होगा ठीक है क्यों क्योंकि यहाँ पे नेट प्रॉफिट आप लोगों को टैक्स और इंटरेस्ट के पहले का निकालना होगा इसीलिए ठीक है तो यहाँ पे हम लोग प्लस करेंगे वन लेख और यहाँ पे करेंगे वन लेख फिफ्टी थाउजेंड ठीक है तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा टू लेख और यहाँ पे आएगा थ्री लेख ठीक है देन उसके बाद आगे यहाँ पे आप लोगों को प्लस करना होगा इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर ठीक है यहाँ पे लॉन्ग टर्म लोन भी कोई भी नहीं दिया गया है इसीलिए यहाँ पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ डिबेंचर लेंगे तो ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर है टू थाउजेंड एट के लिए यहाँ पे है वन थाउजेंड ठीक है तो वन थाउजेंड का ट्वेल्व परसेंट यानी कि ट्वेल्व थाउजेंड आ जाएगा तो यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड आप लोगों को एड करना होगा तो यहाँ पे टू लेख ट्वेल्व थाउजेंड आप लोगों को नेट प्रॉफिट मिल जाएगा कौन सा मिलेगा तो वो बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स वाला ठीक है देन उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को टू थाउजेंड नाइन में ट्वेल्व परसेंट डिवेंचर कितने 1 तो उसके भी 12 परसेंट यानी कि 12,000 थाउजेंड आएगा तो यहाँ पे थ्री लेख 12,000 आंसर आ जाएगा ठीक है देन उसके बाद आगे यहाँ पे आप लोगों को जो सेल्स दिया गया है क्रेडिट सेल्स दिया गया है ठीक है और ब्रैकेट में दिया टोटल सेल्स जो है उसके सेवेंटी है और यहाँ पे थ्री लेख 2008 के के और 2009 उजेंड ठीक है तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट हम लोग 2008 का कैलकुलेशन करेंगे तो आप लोगों को अज्यूम क्या करना है कि टोटल सेल्स जो है आप लोगों का एट गुजराती में थे कुल वेचाण जैसे सौ टका हंड्रेड परसेंट है उसके बाद इसमें से क्रेडिट सेल क्या है इतने की उधर वेचन शू है तो सेवेंटी फाइव परसेंटेज है तो इसमें से लेस हम लोग कितना करेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट जो यहाँ पे है क्रेडिट सेल ठीक है कि उधर वेचन है तो यहाँ पे रिमेनिंग ट्वेंटी फाइव परसेंट बचेगा वो क्या हो जाएगा कैश सेल तो आप लोगों को इस तरह से करना है अगर सेवेंटी फाइव परसेंटेज के सामने यहाँ पे थ्री लेख आप लोगों को सेल्स दे ही दिया है ठीक है जो क्रेडिट सेल है तो यहाँ पे 100 परसेंट के सामने कितना यानी कि टोटल सेल्स कितना हो जाएगा तो इस तरह से आप लोगों को कैलकुलेशन करना होगा तो यहाँ पे आप लोगों को आंसर मिलेगा फोर लेख ठीक है तो फोर लेख क्या हो जाएगा टोटल सेल्स गुजराती मत हसे कुल वे ठीक है Then उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को 2009 में कितना दिया गया है तो थ्री लेख सिक्सटी थाउजेंड तो यहाँ पे भी सेम हम लोग इस तरह से करेंगे कि टोटल सेल्स हमारा हंड्रेड है उसके बाद यहाँ पे पे करेंगे ठीक ठीक है है यानी कि 25 remaining बचेगा तो तो अगर के के सामने आप तो के सामने आप लोगों को कितना थीके? इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को करना होगा तो आंसर आप लोगों को कितना मिलेगा फोर लैख एटी थाउजेंड ये क्या हो जाएगा टोटल सेल्स कुल खरीदी ठीक है आप लोगों क्या करना है तो परचेस की जो इंफॉर्मेशन दी गई है यहाँ पे दिया गया है टोटल परचेस और ब्रैकेट में क्या लिखा है कि कैश परचेस जो है वो क्रेडिट परचेस का टू बाई फाइव है ठीक है यानी कि टू फिफ्थ पोर्शन है और यहाँ पे अमाउंट कितनी दी अमाउंटी थाउजेंड गुजराती में आपलू के रोकड़ खरीदी उधार खरीदी खरी ना बे भाग्य पांच बे, बे नो पांचमो भाग छे ठीक है तो पे सबसे फर्स्ट हम लोग टू टू थाउजेंड एट के लिए कैलकुलेशन के करेंगे ठीक है तो यहाँ पे हम लोग अज्यूम क्या करेंगे तो यहाँ पे किसका सेवेंटी यहाँ पे टू बाई फाइव जो है उसका अगर हम लोग परसेंटेज निकाले तो आप लोगों को ऑलरेडी कितना परसेंटेज मिलेगा तो फोर्टी मिल जाएगा परसेंटेज यहाँ पे टू बाय फाइव इंटू हंड्रेड करना होगा ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को फोर्टी परसेंटेज मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पे क्या करना है तो कैश परचेज जो है वो क्रेडिट परचेस का फोर्टी परसेंट है यानी कि अज्यूम क्या करना होगा क्रेडिट परचेज ठीक है ऐल की उधार खरीदी जो है धारवा तो यहाँ पे अज्यूम हम लोगों ने किया है कि हमारा क्रेडिट परचेस क्या है तो वो है 100 ठीक है देन उसके बाद यहाँ पे उसके ऊपर केस परचेस कितना है तो 40 परसेंट यानी कि इसमें से 40 हो जाएगा तो देन उसके बाद यहाँ पे आगे इसका टोटल कितना होगा 140 ठीक है यानी कि आप लोगों का टोटल परचेस क्या हो जाएगा एटले के कुल खरीदी सु था से 140 यानी कि 140 ठीक है तो आप लोगों को टोटल परचेस दे ही दिया है तो 140 के सामने परचेस कितना दिया गया सिक्स लेख थर्टी थाउजेंड टू थाउजेंड एट के लिए है ठीक है तो यहाँ पे उसके सामने सिक्स लैख थर्टी थाउजेंड है तो आप लोगों को यहाँ पे फाइंड क्या करना होगा दोनों परचेस तो हम लोगों ने यहाँ पे हंड्रेड के अज्यूम किया था क्रेडिट परचेस है लेकिन उधार खरीदी धारी हथी ठीक है तो हम लोग लिखेंगे हंड्रेड के सामने कितना ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को आंसर कितना मिलेगा तो वो मिल जाएगा वन लेख एटी थाउजेंड ठीक है हंड्रेड अगर आप लोग लिखेंगे तो आप लोगों को फोर लैख फिफ्टी थाउजेंड आंसर मिलेगा और हंड्रेड की जगह पे आप लोग फोर्टी पुट करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे वन लैख एटी थाउजेंड आंसर मिल जाएगा ठीक है यानी कि जब भी आप लोग हंड्रेड की वैल्यू पुट करेंगे तो आप लोगों को ये मिल जाएगा क्रेडिट परचेस एटले के उधार खरीदी और जब भी आप लोग फोर्टी पुट करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे कैश परचेस मिल जाएगा ठीक है एटले के रोकड़ खरीदी ठीक है तो देन उसके बाद टू थाउजेंड नाइन के हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ पे भी सेम इस तरह से भी हम लोग अज्यूम करेंगे कि हम लोगों का क्रेडिट परचेस क्या है तो वो हो जाएगा हंड्रेड प्लस हम लोग क्या करेंगे तो कैश परचेस कितना दिया गया तो टू फिफ्थ यानी कि फोर्टी परसेंट हो जाएगा तो प्लस आप लोगों को करना होगा कैश परचेस वो है फोर्टी तो वन फोर्टी आप लोगों का टोटल परचेस हो गया ठीक है तो यानी कि वन फोर्टी के सामने आप लोगों को परचेस के अमाउंट कितनी दी गई है नाइन लाख एटी थाउजेंड तो लिखेंगे नाइन लाख एटी थाउजेंड तो यहाँ पे हंड्रेड के सामने कितना ठीक है तो अगर इस तरह से आप लोग यहाँ पे करेंगे तो आप लोगों को सेवन लेख आंसर मिल जाएगा ठीक है सेवन लेख क्या हो जाएगा क्रेडिट परचेस एटले के उधार खरीदी थसे और रिमेनिंग जो भी बचेगा टू लेख एटी थाउजेंड वो हो जाएगा कैश परचेस एटले के थसे रोकड़ खरीदी उसके बाद आगे यहाँ पे सबसे फर्स्ट आप लोगों को दिया गया है करंट रेशियो फाइंड करने का ठीक है एटले के चालू गुणोत्तर शोधवा तो उसका यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है तो करंट असेट डिवाइडेड बाय करंट लायबिलिटीज ठीक है एटले के चालू मिलकर तो भाग्या चालू देवा ठीक है तो यहाँ पे करंट असेट्स आप लोगों को कौन कौन सी लेनी है तो एक आएगा डेटर्स बिल्स रिसीवेबल स्टॉक और कैश बैंक बैंक बैलेंस ठीक है तो वो सब आ जाएगा तो यहाँ पे आप लोग क्या लिखना है डेटर्स तो वो कितने दिए गए तो वो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे तो भी यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ 2008 का ही ध्यान में लेना है ठीक है तो सबसे फर्स्ट डेटर्स आप लोगों को वन लेख ट्वेंटी थाउजेंड दिए गए दिए गए है कि देवादौर आप एक लाख वीस हजार रिसिवेबल एटले लेनी हूंडी आपेली पचास हजार तेन उसके बाद आगे यहाँ पे स्टॉक आप लोगों को वन लेख नाइन्टी थाउजेंड दिया है तेन उसके बाद कैश एटले के रोकड़ आपेली फोर्टी थाउजेंड ठीक है तो ये चारों का टोटल यहाँ पे हो जाएगा फोर लाख ठीक है तो फोर लेख क्या हो जाएगा करंट असेट्स एले के चालू मिलको तो थसे उसके बाद करंट लाइबिलिटीज में क्या क्या आएगा बीओडी यानी कि बैंक ओवरड्राफ्ट वो है वन लाख रुपीस का ठीक है उसके बाद क्रेडिटर्स दिए गए है एले के लेनदार आप लाख बीस हजार ना देन उसके बाद बिल्स पेबल एटले की देवी हुडी एसी हजार नी आपेली है ठीक आप है तो यहाँ पे आप लोग को टोटल मिल जाएगा थ्री लाख तो यहाँ पे अगर हम लोग वैल्यू पुट करेंगे तो ऊपर आएगा फोर लाख यानी कि करंट असेट्स डिवाइडेड बाय थ्री लाख यानी कि करंट लाइबिलिटीज एले के चालू जवाबदारी ठीक है तो यहाँ पे आप लोग को वन पॉइंट थर्टी थ्री इज टू वन आंसर मिल जाएगा ठीक है ये हो जाएगा टू थाउजेंड एट के लिए उसके बाद टू थाउजेंड नाइन में आप लोगों को क्या करना है तो फोर्मूला तो सेम ही आने वाला है और करंट असेट्स में यहाँ पे डेटर्स आप लोगों को कितने दिए गए है तो वो है टू लेख के ठीक है एटले के देवादार आप लाख ना देने उसके बाद यहाँ पे बिल्स रिसीवेबल दिया गया है फिफ्टी थाउजेंड ठीक है एटले के लेने हुडी उसके बाद यहाँ पे स्टॉक आप लोगों को थर्टी थाउजेंड दिया गया है તેન લાસ્ટ મે કેશ બેંક બેલેન્સ એટલે કે રોકડ બેંક સિલક 1 લાખ આપેલી છે ઠીક હે તો આપ લોકો કા યહાં પે કરંટ એસેટ્સ કા ટોટલ કેટના હોજેગા 380000 ઠીક હે ઓર ઉસકે બાદ નીચે કે આયેગા કરંટ लायबिलिटीज એટલે કે ચાલુ દેવા થશે તો ઉસકે લિયે યહાં પે બેંક ઓવરડ્રાફ્ટ આપ લોકો કો દિયા ગયા 130000 કા ઠીક હે તેન ઉસકે બાદ ક્રેડિટર્સ એટલે કે લેણદાર આપેલા છે 150000 કે તેન ઉસકે બાદ બિલ્સ પેએબલ એટલે કે દેવી હુંડી ખાતે તો વો યહાં પે 1 લાખ કી અમાઉન્ટ હોજેગી ઠીક હે तो इसका टोटल कितना आएगा थ्री लेख एटी थाउजेंड ठीक है यानी कि करंट अशेय आप लोगों की थ्री लेख एटी थाउजेंड आई डिवाइडेड बाय करंट लाइबिलिटीज भी थ्री लेख एटी थाउजेंड आई ठीक है यानी कि वन इज टू वन आप लोगों को आंसर मिल जाएगा ठीक है एट्ले की एक जेम एक जवाब मर से उसके बाद आगे यहाँ पे सेकेंड नंबर का आप लोगों को फाइंड करना है रिटर्न ऑन कैपिटल इंप्लॉयड एटले की रोकाल मूडी पर वर्तनों दर तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है नेट प्रॉफिट लिखना होगा इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाय शेयर होल्डर फंड ठीक तो तो है એટલે કે શેર હોલ્ડરના ભંડારો તો અહીંયા તો ભી અહીંયા પે જો હમ લોકો ને પ્રોફિટ ફાઇન્ડ કિયા થા નેટ પ્રોફિટ બિફોર ઇન્ટરેસ્ટ એન્ડ ટેક્સ કેટના હે 212000 તો વો ઉસકી અહીંયા પે આપ લોગો કા અમાઉન્ટ લખ દેની હે ઇનટુ 100 બાય શેર હોલ્ડર ફંડ ઠીક હે તો શેર હોલ્ડર ફંડ મે અમાઉન્ટ કેટલી આયેગી વો આપ લોગો કો અહીંયા પે દેખના હી ઠીક હે તો શેર હોલ્ડર ફંડ મે ફર્સ્ટ ક્યા આયેગા ઇક્વિટી શેર્સ એટલે કે ઇક્વિટી શેર આપેલા છે ઉસકે બાદ પ્રેફરન્સ શેર ઉસકે બાદ જનરલ રિઝર્વ પીએનએલ એકાઉન્ટ એન્ડ ડિબેન્ચર્સ आप ठीक है तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे 2008 का इक्विटी शेयर कितना दिया गया है तो वो है फाइव लैख देन उसके बाद 2009 में आप लोगों को दिया गया है सिक्स लेख ठीक है दोनों साथ में आप लोगों को लिखना है साथ में कैलकुलेशन हो जाएगा ठीक है उसके बाद यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर मूडी एटले के प्रेफरेंस शेयर कैपिटल यहाँ पे आप लोगों को 2009 में दिया गया है थ्री लेख और 2008 में भी सेम थ्री लेख ही दिया गया है ठीक है देन उसके बाद आगे यहाँ पे जनरल रिजर्व कितना दिया गया है तो 2008 के लिए यहाँ पे 70,000 आप लोगों को दिया है ये हो जाएगा जनरल रिजर्व एटले के सामान्य अनामत और 2009 में आप लोगों को वन लैख ट्वेंटी थाउजेंड दिया है ठीक है देन उसके बाद यहाँ पे पीएनएल अकाउंट नफा नुकसान खातू तो उसमें यहाँ पे आप लोगों को वन लैख थर्टी थाउजेंड किसके दिए टू थाउजेंड एट के और टू थाउजेंड नाइन में आप लोगों को एट्टी थाउजेंड दिया गया है ठीक है देन उसके बाद एड करना है डिबेंचर ठीक है तो डिबेंचर दोनों में वन लेख है ठीक है तो यहाँ पे फाइनल हम लोग टोटल कर देंगे तो टोटल आप लोगों का 2008 का कितना आएगा 11 लाख देन उसके बाद 2009 का कितना आएगा तो यहाँ पे 12 लाख ठीक है देन उसके बाद आगे हम लोग क्या करेंगे 11 लाख आप लोगों का क्या आया यहाँ पे शेयर होल्डर फंड ठीक है शेयर होल्डर भंडोरों भंडोरों भंडोरो आ गया है तो यहाँ पे आप लोगों को नीचे क्या लिखना होगा डिविजन में इलेवन लाख ठीक है तो यानी कि यहाँ पे आप लोग को फाइनल आंसर मिलेगा नाइनटीन पॉइंट ट्वेंटी सेवन परसेंटेज ठीक है ये हो जाएगा सेकंड नंबर में 2008 का आंसर ठीक है देन यहाँ पे टू थाउजेंड नाइन में अगर हम लोग देखें तो नेट प्रॉफिट कितना आया था तो थ्री लैख ट्वेल्व थाउजेंड आया था हमारा ठीक है तो थ्री लैख ट्वेल्व थाउजेंड इंटू हंड्रेड बाय यहाँ पे कितना आया था शेयर होल्डर फंड तो ट्वेल्व लैख तो आप लोगों को फाइनल आंसर कितना परसेंटेज मिलेगा तो ट्वेंटी सिक्स परसेंटेज ठीक है ये हो जाएगा टू थाउजेंड नाइन का उसके बाद यहाँ पे आगे थर्ड नंबर का आता है ले गुणोत्तर उसमें क्रेडिटर्स प्लस बिल्स पेबल हूं उसको डिवाइड करना होगा आप लोगों को थ्री सिक्सटी यानी कि इन करना होगा थ्री सिक्सटी डेज और डिवाइडेड बाय क्रेडिट परचेस उधार खरीदी ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को टू थाउजेंड एट में कितना दिया गया है क्रेडिटर्स क्रेडिटर्स यानी कि गुजराती में क्या होता है लेनदारों तो वो दिया गया है वन लैख टेन थाउजेंड प्लस बिल्स रिसीवेबल सॉरी बिल्स पेएबल એટલે કે દેવીમુndi કેટલી આપેલી છે 80000 ઠીક હે 80000 * 360 / આપ લોકો કો કરના હોગા 450000 જો 2008 કા ક્યા થા ક્રેડિટ પરચેસ એટલે કે ઉધાર ખરીદી તો યહા પે આપ લોકો કો આન્સર મિલ જાયેગા 160 ડેઝ એટલે કે 160 દિવસ તેનો ઉસકે બાદ 2009 મે તો ક્રેડિટર્સ કેટને دیے ગયે થે 150000 Then उसके बाद प्लस हम लोग करेंगे बिल्स पेबल कितने है इन टू थ्री सिक्सटी डेज और डिवाइडेड बाय क्रेडिट परचेस कितना आया था था का तो तो वो मिला ठीक है तो पे फाइनल आंसर कितना मिलेगा वन ट्वेंटी नाइन डेज इतना यहाँ पे आप लोगों को आंसर मिल जाएगा उसके बाद फोर्थ नंबर का आप लोगों को निकालना होगा रिटर्न ऑन इक्विटी शेयर होल्डर फंड एटले के इक्विटी शेयर होल्डर नाम भंडोड़ परिवाइडेड तो इक्विटी शेयर प्रॉफिट यानी कि फाइनल प्रॉफिट आप लोगों को लेना है ठीक है जो बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स हम लोगों ने निकाला था वो नहीं लेना है मगर जो बुक में डायरेक्टली दिया गया है वो लेना होगा तो यहाँ पे 2008 के लिए प्रॉफिट कितना था तो वन लेख था इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाय इक्विटी शेयर फंड कितना आएगा એટલે કે ઇક્વિટી શેર હોલ્ડરનો ભંડોળો કેટલા આવશે તો અહીંયા પે સૌથી ફર્સ્ટ 2008 કે લિયે હમ લોકો શું કરેંગે ઇક્વિટી શેર્સ કિતને થે હમારે 5 લાખ તો વો લખ દેંગે 5 લાખ 1000000 તેન ઉસકે બાદ અહીંયા પે પીએનએલ એકાઉન્ટ મે કિતને થે 130000 તો તેન ઉસકે બાદ જનરલ રિઝર્વ મે એટલે કે સામેને અનામાતમ કેટલા આપેલા હતા તો 70000 ઠીક હે તો ફાઇનલ ટોટલ આપ લોગો કો કિતને મિલ જાયેગા 7 લાખ મિલ જાયેગા ઠીક હે તો યાની કી અહીંયા પે ક્યા હો જાયેગા ડિવિડેડ બાય 7 लेक। तो आप लोगों को फाइनल आंसर कितना मिल जाएगा 14.29 परसेंटेज ठीक है ये हो जाएगा 2008 के लिए उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग 2009 की बात करें तो हम लोग क्या करेंगे तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे इक्विटी शेयर्स कितने दिए गए 2009 में तो वो है सिक्स लेख ठीक है प्लस हम लोग हम लोगों को करना होगा पीएनएल अकाउंट नफा नुकसान खातू तो वो यहाँ पे आप लोगों को एटी थाउजेंड दिया, तो दिया गया है तो वो है वन लेख ट्वेंटी थाउजेंड ठीक है तो फाइनल टोटल आप लोगों को एट लेख मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पे टू थाउजेंड नाइन का क्या हो जाएगा तो नेट प्रॉफिट कितना वन लेख फिफ्टी थाउजेंड आप लोगों को ऑलरेडी दिया था इन टू हंड्रेड बाय हम लोगों ने यहाँ पे इक्विटी शेयर होल्डर फंड कितना मिला एट लेख मिला ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को लिखने लिख देना होगा एट लेख

तो वो बुक में देखना होगा आप लोगों को थ्री लैख दिए गए हैं प्लस डिबेंचर यहाँ पे वन लेख के है ठीक है और डिवाइडेड बाय इक्विटी शेयर्स कितने दिए गए हैं तो फाइव लैख तो फाइनली आप लोगों को रेशियो कितना मिल जाएगा जीरो पॉइंट ठीक है ये हो जाएगा टू थाउजेंड एट का उसके बाद आगे यहाँ पे टू थाउजेंड नाइन में क्या आएगा तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितना आप लोगों को दिया गया है थ्री लेख इंटू वन लैख आप लोगों को प्लस होगा 1 लाख आप लोगों को डिबेंचर दिया गया है ठीक है એટલે કે ડિબેન્ચર ઓપેલા છે डिवाइडेड बाय इक्विटी शेयर कैपिटल એટલે કે ભાગ્યા ઇક્વિટી શેર મૂડી ઠીક હે તો વો યહાં પે આપ લોગો કો 6 લાખ કા બુક મે دیا ગયા ઠીક હે તો ફાઇનલ આપ લોગો કો કેટના આન્સર મિલેગા તો 0.67 ઇસ્ટુ 1 યે હો જાયગા 2009 કા આન્સર ઉસકે બાદ આગળ યહાં પે

आ तो फर्स्ट यहाँ पे हम लोग क्या लेंगे इक्विटी ठीक है तो इक्विटी यहाँ पे हम लोग कौन सा अभी कंसिडर करेंगे टू थाउजेंड एट का ठीक है तो टू थाउजेंड एट में आप लोगों को इक्विटी की अमाउंट दी गई है फाइव लैख ठीक है उसमें प्लस करना होगा टेन परसेंट टेन परसेंट प्रेफरेंस है तो उसकी अमाउंट है थ्री लैख देन उसके बाद ट्वेल्व परसेंट डिवेंचर आप लोगों को दिए गए हैं वन लेख रुपीज के देन उसके बाद जनरल रिजर्व दिया गया है सेवेंटी थाउजेंड रुपीज का ठीक है उंट आप लोग को वन लैख थर्टी थाउजेंड का बुक में दिया गया है तो फाइनल यहाँ पे लॉन्ग टर्म फंड्स का टोटल कितना हो जाएगा तो इलेवन लैख ठीक है एटले के लांबा गाड़ाना भंडोड़ों कुल थसे अग्न लाख ठीक है उसके बाद फिक्स्ड असेट्स में हम लोग क्या कह लेंगे तो फर्स्ट आएगा लैंड एटले के जमीन थसे तो उसका यहाँ पे अमाउंट आप लोगों को फाइव लाख दिया गया है तेन उसके बाद यहाँ पे सेकेंड आएगा मशीनरी एटले के यंत्रो तो उसकी अमाउंट यहाँ पे थ्री लैख फिफ्टी थाउजेंड दी गई है और लास्ट में आएगा फर्नीचर तो उसकी अमाउंट यहाँ पे वन लैख फिफ्टी थाउजेंड दी गई है ठीक है तो फाइनल यहाँ पे टोटल आप लोगों को टेन लैख मिल जाएगा ठीक है तो अभी हम लोग क्या करेंगे लॉन्ग टर्म फंड हमारे कितने आए इलेवन लैख और उसको डिवाइडेड बाय टेन लैख करना होगा ठीक है तो यहाँ पे वन पॉइंट वन इज टू वन आप लोगों को आंसर मिल जाएगा ठीक है 1.1:1 ठीक है ये हो जाएगा 2008 के लिए उसके बाद यहां पे आप लोगों को देखना होगा 2009 के लिए ठीक है तो उसके लिए यहां पे लॉन्ग टर्म फंड्स में क्या-क्या आएगा એટલે કે લાંબા ગાળાના દેવામાં શું આવશે તો સૌથી ફર્સ્ટ ઇક્વિટી તો ઇક્વિટી કે અમાઉન્ટ આપ લોકો કો 6 લાખ કી દી ગઈ હે ઠીક હે તેન ઉસકે બાદ સેકન્ડ આયગા 10% પ્રેફરન્સ શેર તો પ્રેફરન્સ શેર કી અમાઉન્ટ 3 લાખ આપ લોકો કો દી ગઈ હે 2009 મે તેન ઉસકે બાદ યહાં પે 12% ડિબેન્ચર કિતને હે वन लाख रूपीज के ठीक है सामान्य अनामत कितनी अपेली है तो वो है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंडे नफा नुकसान खातु तो वो है एटी थाउजेंड रुपीज का ठीक है ऐसी हजार फाइनल टोटल हो जाएगा ट्वेल्व लैख रूपीज ठीक है बाद यहाँ पे फिक्स्ड असेट्स हम लोग देखेंगे तो फर्स्ट आएगा लैंड एट्ले के जमीन तो उसकी यहाँ पे अमाउंट आप लोगों को सिक्स लेख दी गई है प्लस हो जाएगा मशीनरी एटले के यंत्रो तो उसकी यहाँ पे अमाउंट फोर लैख है देन उसके बाद फर्नीचर तो वो दिया गया है टू लेख का ठीक है तो फाइनल आप लोगों को कितना मिल जाएगा ट्वेल्व लैख ही मिलेगा तो यानी कि लॉन्ग टर्म्स फंड्स टर्म फंड लैख डिवाइडेड बाई यहाँ पेट्स पे कितनी आई ट्वेल्व लैख ठीक है तो यानी कि इसका रेशियो क्या निकलेगा वन इज टू वन ठीक है ये हो जाएगा टू थाउजेंड नाइन का आंसर तो वन इश टू वन आप लोगों को मिल जाएगा उसके बाद यहाँ पे हम लोग लास्ट में फाइंड करेंगे Ratio, जो में? तो जो आप नेट प्रॉफिट रेश्यो એટલે કે ચોખ્ખો નફાનો ગુણોત્તર ઠીક હે જો ભી એ વિડિયો કો દેખ રહે હે વો વિડિયો કો લાઈક ઓર શેર karna મત ભૂલના ઓર ચેનલ કો જરૂર સે સબસ્ક્રાઇબ કર દેના તાકે જો ભી ન્યુ વિડિયો આય ઉસકી આપ લોગો કો નોટિફિકેશન મિલ જાયેગી ઠીક હે તો યહા પે આપ લોગો કો ક્યા karna hai નેટ પ્રોફિટ રેશિયો મે તો જો આપ લોગો કા નેટ પ્રોફિટ આય ફાઇનલ ઇનટુ 100 डिवाઇડેડ બાય સેલ્સ karna hoga ઠીક હે તો સબસે ફર્સ્ટ 2008 મે નેટ પ્રોફિટ કિતના થા તો 1 લાખ થા ઇનટુ 100 डिवाઇડેડ બાય सेल्स टोटल सेल्स कितना आया था तो ठीक है तो, तो यानी कि आप लोगों को 25 मिल जाएगा, 2008, 25 नफा नो दर मरसे ठीक है बाद यहाँ पे टू थाउजेंड की अगर हम लोग बात करें तो नेट प्रॉफिट था वन लेख फिफ्टी थाउजेंड इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाय सेल्स कितना था तो वो था फोर लेख एटी थाउजेंड का ठीक है टू का तो यानी कि यहाँ पे आप लोगों को 31.25 परसेंटेज आंसर मिलेगा ठीक है ये हो जाएगा 2009 के लिए परसेंटेज ठीक है तो यहाँ पे ये जो सम नंबर 35 था वो कंप्लीट होता है आई होप यू अंडरस्टैंड एंड थैंक यू ऑल